आज था कुछ अच्छा खाने का मन, तो लाए हम मुरमुरे और इसमें हमने डाली तरह तरह की नमकीन। जो आपका मन करे वो डाले नमकीन। और उसके बाद हमने बहुत ही अच्छे से इसमें डाले मिर्च और थोड़ा सा टमाटर और खीरा और प्याज। जो आपका मन करे वो आप डाल सकते हैं इसमें। इसके बाद हमने इसको बहुत अच्छे से चलाया, घुमाया और इसमें डाला हमने मैगी मसाला और ये बन के हो गया बहुत ही हल्का फुल्का नाश्ता। तो सब ने अब बहुत ही मज़े से खाया। और ये देखिए, आपके यहाँ इसको क्या कहते हैं बताइए।